देखिए यहाँ पर कितनी बढ़िया चीज़ है। यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, और बिल्लियों के लिए यहाँ पानी है, यहाँ पी सकते हैं। ये देखो, अरे बेटा देखो कितनी सारी बिल्लियाँ पानी पी रही है। मेरे को देख कर डर गई हैं ये देखो, मैं दिखाना चाह रहा हूँ आपको। ये देखिए, आप पढ़ सकते हो वो क्या मांग रहे हैं, पैसे या प्रॉपर्टी, बस प्यार, सहारा और खाना। ये बोल नहीं सकते पर इनकी तो हेल्प कर सकते हो आप लोग। देखो जैसे यहाँ पर कर रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लगा ये देख के। जैसे हमारे घर के बाहर भी जो है आती हैं ना, तो हम भी जो है हेल्प करते हैं और इनको खाना पानी देते हैं। हाँ, तो आप लोग भी प्लीज़ ऐसे हेल्प कर दिया कीजिए।